वहिला वर्कू उम्मीद तमाम महबाप आप ख़ैरियत से होंगे अल्लापाकर तमाम पर राहत की नज़र फ़रमाए तमाम के रोज़े रखना अपनी बारगाह में क़ब्ल मंजूर फ़रमाए जी एक दोस्त ने आज सवाल किया है रोज़े में इंजेक्शन लगाने से रोज़ा टूट जाएगा तो अक्सर ज़ाहिर सी बात है रोज़े के हालत में बंदा बीमार हो जाता है या तबियत ख़राब हो जाती है अचानक तो इस सूरत में क्या इंजेक्शन की हमें अगर ज़रूरत पड़ती है तो क्या हम इंजेक्शन लगवा सकते हैं या नहीं लगवा सकते तो दुरुस्त मसला ये अगर ये सोच उन उनमा की पैरवी की वजह से जिनका मौक़ यही है तो ठीक है यानी कि इसमें दो गिरोह हैं ठीक है ना दो किस्म के केमाँ हैं इसमें कुछ कहते हैं कि इंजेक्शन लगवाने से रोज़ा नहीं टूटता और कुछ कहते हैं कि इंजेक्शन लगवाने से रोज़ा टूट जाता है तो अब यह है कि अगर इसने किसी आलिम दीन से पूछा और उसने बताया कि रोज़ा इंजेक्शन लगवाने से नहीं टूटता तब तो ये ठीक है इंजेक्शन लगवा सकता है ठीक है ना इस पर कोई किसी किस्म का उजर लागू नहीं होगा इसका रोज़ा नहीं टूटेगा और अगर किसी ने आ, कहा किसी आलम के नज़दीक मतलब रोजा टूट जाता है और उसने बताया कि रोज़ा टूटता है तो इंजेक्शन नहीं लगवा सकते तो फिर ये इंजेक्शन नहीं लगवाएगा अल्बत्ता जो मजबूत तरीन दलायल हैं उनकी रूह से इंजेक्शन लगाने से रोज़ा नहीं टूटता ठीक है न जो मजबूत शरीर दलाइल हैं और मज़बूत कवि दलायल हैं उससे उनकी रोशनी में रोज़ा नहीं टूटता टीका लगवाने से खा नस में वेन में इंजेक्शन लगवाया जाए या मसल्स में गोश्त में लगवाया जाए शदीद अगर ज़रूरत पड़ती है तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाती है कमज़ोरी हो जाती है बाजात इंसान को ड्रिप लगवानी पड़ती है तो रोज़े की हालत में आप ड्रिप भी लगवा सकते हैं इंजेक्शन भी लगवा सकते हैं वो चाहे इंजेक्शन वेन में लगवाना पड़े या मसल्स में लगवाना पड़े यानी या रग में लगवाना पड़े या गोश्त में लगवाना पड़े दोनों सूरतों में आप इंजेक्शन में भी लगवा सकते हैं ज़रूरत पड़ने पर एमरजेंसी की सूरत में आप ड्रिप भी लगवा सकते हैं जान के नहीं लगवाएंगे थोड़ी बहुत कमज़ोरी हो जाए तो अब आप कहें जी हम ड्रिप लगवा लें ताकि हम हमें भूख ना लगे या कमज़ोरी ना हो तो ऐसा नहीं कर सकते हाँ अगर तबीयत अचानक से ज़्यादा ख़राब हो जाती है तबीयत कंट्रोल से बाहर होती है और डॉक्टर आपको मशवरा देता है एक मुसलमान तबीब आपको मशवरा देता है तो फिर आप लगवा सकते हैं रोज़ा नहीं टूटेगा